तीन बारियों में, तो लेट मी शो यू। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. क्योंकि यहाँ पे बहुत ज्यादा चढ़ाई है यार, बहुत दुख होता है यार। चल, ये टट्टी करने बैठी हुई है। सोकर उठ के आ गई है, बोल रही थी आज ब्लॉग बनाऊंगी। बोला मैं किस पे? ला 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 ला। वाह, इसको लगता है प्यार प्योर हो गया। मुझको लग रहा है आप पूछने के यार मेरा कट नहीं गया है। मम्मी काटेंगी हमारा इतनी देर से। मम्मी मजाक कर रही हूँ, मजाक समझा करो। तो अभी हम पहुँच चुके हैं घर, और अभी मुझे पता चला है, मम्मी पापा ने बताया कि अब हम मेले में जा रहे हैं। सो अभी हम जाएंगे, अभी तैयार होना पड़ेगा। और यहाँ पे मेरी सिस्टर की फ्रेंड भी आई हुई है। मैंने इसको इंट्रोड्यूस किया था, तो ये मेरी सगी बहन है, खुद की बहन है। इसको डस्टबिन से लाए थे। और ये है इसकी फ्रेंड। हेलो। ये अपने आप को बड़ी खूबसूरत समझ रही है, बट ऐसे खूबसूरत वाले। तो अब मैं तैयार हो चुकी हूँ, और अब हम जा रहे हैं मेले को। और साथ में है मेरी चाची। हाय हाय। सो जा रहे हैं। We'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on. बहुत थक चुकी है और बहुत ज़्यादा भीड़ थी और हमारे मुंह में सिर्फ धूल और धूल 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 लग चुकी है। और मेले में ना जाए क्योंकि
क्योंकि जाते वक्त तो मज़ा ही आता है और आते वक्त बहुत ही ज़्यादा थकान हो जाती है। मुक्कड़ हाँ काम होने को है ये अभी बहुत दूर Wastelands through the highways till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands through the highways, and on we'll go. मैं अभी भी चल रही हूँ और अभी भी 1 किलोमीटर बाकी है। सो हालत ख़राब है, बहुत थक गई हूँ, इससे ज़्यादा कुछ नहीं बोल सकती। एनर्जी जरा भी नहीं बची है और यहाँ पे बच्चे ये पीपड़ा बजा बजा के इरिटेट कर रहे हैं। आई डोंट नो व्हाट इज दिस, इसलिए मैंने इसे पीपड़ा बोला। मैं अभी भी चल रही हूँ। यहाँ पे ना एक मंदिर है शिव जी का, काफ़ी भक्त आते हैं यहाँ पे, तो आप लोगों को भी दर्शन कराती हूँ। Till my shadow turns to sun rays. ये मेरी गैंग है जो मुझे छोड़ के चली गई है, सारे के सारे चल गए छोड़ के और मैं यहाँ पे अकेली थी और सब मुझे को छोड़ के चले गए। जो होते हैं ना जिनसे चला नहीं जाता है और कमज़ोर लोग हमें छोड़ जाते हैं, सब छोड़ के चले गए, ये भी छोड़ के चले गए। क्यों मेरे साथ क्यों होता है ऐसा? अकेले में बड़बड़ा रही मैं पहुंचने वाली हूँ। फाइनली गाइस मैं घर पहुंच चुकी हूँ एंड आई वांट टू से थैंक्स फॉर वॉचिंग माय ब्लॉग। बाय, मिलते हैं नए ब्लॉग पे।